बच्चों देखो कीचड़ में कितने खिलौने हैं। शेर अंकल मुझे छोड़ दो प्लीज, मुझे घर जाना है, मुझे मम्मी पापा की याद आ रही है, प्लीज मुझे छोड़ दो। नहीं, मैं तुम्हें खा जाऊंगा शेर और फिर मुझे भागना पड़ेगा जान बचाने के लिए। नहीं, मैं तुम्हें भागने नहीं दूंगा, मुझे जान बचाने के लिए भागना पड़ेगा। मैं जान बचाने के लिए इस खड्डे में गिर जाता हूँ। ओह नो, ये घोड़ा तो इस खड्डे में गिर गया कीचड़ में। मैं भी इस खड्डे में पीछे जाता हूँ और मुझे बहुत भूख लगी है, मैं इसको खाऊंगा। मैं भी इस खड्डे में छलांग लगा देता हूँ। ओह नो, इसमें तो इतने सारे पहले ही जानवर गिरे हुए हैं। ओ नो, कोई तो मेरे घोड़े की जान बचाओ। मेरे पास इतने स्पाइडरमैन है, इतने सारे पुलिस वाले हैं, कोई तो मेरे घोड़े की जान बचाओ प्लीज प्लीज। कोई तो मेरे घोड़े की जान बचाओ। हलक भाई देखो मैं आ गया हूँ, मैं आपके घोड़े की जान बचाऊंगा और सब इस गाड़ियों को इस खड्डे से निकालूंगा। देखो भाई, मैं सबकी जान बचाता हूँ। इतने सारे डायनासोर हैं, मैं सबकी जान बचाऊंगा। देखो बच्चों देखो, ये देखो पहले मैं ये देखो, ये तो टूटी हुई कार है, इसका शायद एक्सीडेंट हुआ था, इस खड्डे में गिर गई थी। ये देखो बच्चों, ये देखो मैंने घोड़े को भी निकाला और इस साफ पानी में गिरा दिया। ये देखो बच्चों, ये स्पाइडरमैन है। ये देखो बच्चों, इसको भी मैं जान बचा रहा हूँ, इसकी भी मैं जान बचा रहा हूँ। देखो बच्चों देखो, इतने सारे खिलौने हैं। ये देखो बच्चों, ये मैंने और इस कीचड़ में फंसी हुई थी। ये देखो बच्चों, इसको भी मैं इस साफ पानी में रखता हूँ, इस और साफ करूँगा। देखो बच्चों, इतने सारे जानवर हैं। ये देखो बच्चों, डायनासोर है। ये देखो बच्चों, इसको भी मैं इस साफ पानी में गिराऊंगा। कीचड़ से सारे खिलौनों को मैं निकाल कर सारे, ये देखो ये बच्चों शेर है, इसकी भी मैं जान बचा रहा हूँ, इसको भी मैं कीचड़ से निकाल कर इस साफ पानी में डाल रहा हूँ। देखो बच्चों देखो, सबकी मैं जान बचाऊंगा और सारी गाड़ियाँ निकालूंगा। ये देखो, ये इतना बड़ा डायनासोर है, इसे भी भूख लगी हुई, इसका इतना मुंह खुला, इसको भी मैंने पानी में डाल दिया। ये देखो बच्चों, ये देखो बच्चों देखो, ये बस भी गिरी हुई थी, इसे भी मैं साफ पानी में रखता हूँ और इसे साफ करेंगे। ये देखो बच्चों, दोबारा से देखो, ओ ये क्या, ये तो फौजी वाला कुंडा अंडा है। ये देखो बच्चों, इसको भी इस पानी में गिरा दिया। ये देखो बच्चों, इतनी सारी गाड़ियाँ और इतने सारे खिलौने। ओ ये टूटी हुई कार का नीचे वाला हिस्सा। ये देखो बच्चों, टायर है। ये देखो बच्चों, इतने सारे खिलौने गिरे हुए हैं। ये देखो, ये एक और कार है, इन दोनों का मुझे लगता है एक्सीडेंट हुआ है। देखो बच्चों देखो, इतने सारे खिलौने हैं। ये देखो बच्चों, इतनी सारी गाड़ियाँ हैं। ये देखो, इसको भी मैं साफ पानी में गिराऊंगा और फिर इसे वर्कशॉप में लेकर जाएंगे। ये देखो बच्चों, इतनी सारे गाड़ियाँ, सबकी जान बचाऊंगा, सारे जानवरों की मैं जान बचाऊंगा। ओ ये क्या, ये डायनासोर है। ये देखो ये बच्चों, इसको भी इस पानी में गिरा देते हैं। चलो बच्चों चलो, इसको भी इस पानी में गिरा दिया। चलो बच्चों, अब देखते हैं ये क्या चीज़ है। ओ ये क्या, ये अलग का भाई है। ये देखो बच्चों, इसको भी इस पानी में गिराते हैं और ये कीचड़ में डूबा हुआ था। ये देखो बच्चों, इतने सारे खिलौने, ये सब चीज़ें। ये देखो ये बच्चों, ये गाड़ी है। ये देखो ट्रेन गाड़ी, ये भी कीचड़ में फंसी हुई थी, इसे भी हमने पानी में गिरा दिया। ये देखो बच्चों, ये एक और ट्रेन गाड़ी है, ट्रेन गाड़ी का दूसरा हिस्सा। ये देखो बच्चों, ये भी कीचड़ में फंसा हुआ था, इसे भी हम निकाल कर इस पानी में डाल देते हैं। देखो बच्चों देखो, इतनी सारी गाड़ियों को मैं निकाल रहा हूँ। ये देखो बच्चों देखो, इतनी मेहनत मैं कर रहा हूँ। सारे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। ये देखो बच्चों, ये कार है, इसको भी इस पानी में गिरा देते हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या है, ये भी छोटी सी कार रेसर कार है। ये देखो बच्चों, ये भी गंदे पानी में गिरा देते हैं, इस साफ पानी में गिरा देते हैं। ये देखो बच्चों, ये जीप है। देखो बच्चों देखो, इसको भी इस कीचड़ से निकाल कर इस पानी में गिरा देते हैं और इसको साफ करके रखते हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या है, ओ ये इतनी बड़ी जीप, ये देखो इस कीचड़ में फंसी हुई थी। ये देखो बच्चों, इसको भी निकाल कर इस पानी में गिरा देते हैं। चलो बच्चों चलो और देखते हैं, चलो बच्चों चलो देखते हैं और कौन सी गाड़ी। ओ ये क्या, ये तो डायनासोर है। ये देखो बच्चों, कितने इसके, देखो बच्चों देखो, इतने सारे जानवर और इतनी सारी गाड़ियाँ इस कीचड़ में फंसी हुई थी। ये देखो डायनासोर है, ये इसके सींग निकले हुए हैं। ये चलो बच्चों चलो, इसको भी पानी में गिरा देते हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या रिक्शा है। ये देखो बच्चों, 3 टायरों वाला रिक्शा, कितना खूबसूरत रिक्शा लग रहा है। ये देखो बच्चों, इसको भी इस पानी में गिरा देते हैं और सारी गाड़ियों को निकाल कर इस पानी में रखते हैं और इनको साफ कर बाहर निकालेंगे। ये देखो बच्चों, ये भी सारी कीचड़ में फंसी हुई थी। ये देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर है और हलक का बेटा भी ऊपर बैठा हुआ है। ये देखो बच्चों, ये हलक का बेटा बैठा हुआ है, सारा कीचड़ में फंसा हुआ था। ये देखो बच्चों, इसको भी हमने साफ पानी में निकाल दिया। ये देखो बच्चों, इतनी सारी गाड़ियाँ, वो शेर है जो भूखा था। ये देखो बच्चों देखो, इतनी सारी गाड़ियाँ, ये देखो सारी कीचड़ में फंसी हुई थी। हम इनको निकालेंगे और इधर से इस लिंक से वो नीचे उतर कर इस पार्किंग में हम सब गाड़ियों को खड़ा करेंगे। जो जिसकी जो गाड़ी होगी वो आकर ले जाएगा। चलो बच्चों चलो, ये देखो पहले कौन सी गाड़ी निकालती है। ये देखो ये बच्चों, ये तो डायनासोर है। चलो इसको भी हम निकाल कर इधर साइड पे खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों चलो, और देखो इतनी सारी गाड़ियाँ हैं, इतनी जीपें हैं। ये देखो बच्चों, इतने जानवर हैं। ये देखो बच्चों, इतने सारे खिलौने हैं। ये देखो बच्चों, सबको निकाल कर इस साफ जगह पर खड़ा करते हैं। ओ ये हलक का भाई है। ये देखो बच्चों, इसको भी साइड पर खड़ा करते हैं और हलक आकर ले जाएगा। चलो बच्चों चलो और देखते हैं ये क्या है और क्या है। ये देखो बच्चों, इतनी सारी गाड़ी, ये टूटी हुई गाड़ी है। देखो बच्चों, इसका एक्सीडेंट हुआ था। ये देखो बच्चों, इसको हम साइड पे निकाल के रखते हैं और फिर वर्कशॉप में लेकर जाएंगे। चलो बच्चों चलो, इसको भी साइड पे रख देते हैं। देखो बच्चों देखो, इतनी सारी गाड़ियाँ और इतने सारे जानवर हैं। ये देखो बच्चों, ओ ये जीप है। ये देखो कितनी सारी VIP ज़बरदस्त जीप है। ये देखो बच्चों, इसको भी हम निकालते हैं। चलो बच्चों चलो, इसे इस रैंप से वो नीचे उतारते हैं और इसको उस पार्किंग में खड़ा करते हैं। चलो बच्चों चलो, ये देखो
चलो बच्चों चलो ये देखो इसको पार्किंग में खड़ा कर दे और देखते हैं ये देखो अब कौन सी गाड़ी निकालनी है। चलो बच्चों चलो ये देखो ये इतने सारे जानवर पड़े हुए हैं। ये देखो बच्चों ये ओ ये क्या डायनासोर का बच्चा है। ये देखो बच्चों चलो इसे भी हम पार्किंग में खड़ा कर देते हैं और सारे जानवरों को इकट्ठा करके फिर जंगल में छोड़ेंगे। चलो बच्चों चलो ये देखो ये क्या है। ये देखो बच्चों ओ माय गॉड ये देखो बच्चों ये क्या है, ये टूटी ये देखो बच्चों देखो बच्चों देखो ये भी डायनासोर है, इसे भी निकाल दें। और इतने देखो ब्लैक रंग का डायनासोर ये देखो बच्चों इसको भी बाहर रख दिया। चलो बच्चों चलो ये देखो और कौन सी गाड़ी है। ये देखो बच्चों ये जीप है। ये देखो बच्चों ये बस है। ये देखो बच्चे इसको भी निकाल दे, इसको धोया साफ करके कितनी खूबसूरत बस है। ये देखो बच्चों इसको हम पार्किंग में खड़ा करते हैं। चलें बच्चों चलो ये देखो बच्चों इसको मैंने अच्छी तरह साफ़ किया। ये देखो बच्चों रेसर कार है। ये देखो बच्चों कितनी खूबसूरत कार है, सफ़ेद रंग की कार है। चलो बच्चों चलो इसको भी हम पार्किंग में खड़ा करते हैं। अब देखते हैं और कौन सी गाड़ी रह गई है। चलो बच्चों चलो ये देखें ये शेर है बच्चों, देखो कितना खूबसूरत शेर है, सुर्ख रंग का शेर है और इतने गुस्से में इसे बहुत भूख लगी हुई थी। ये देखो बच्चों इसे भी बाहर पार्किंग में खड़ा कर दे। चलो बच्चों चलो ये देखो ये ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो कितना बड़ा ट्रैक्टर और इस कीचड़ में फंसा हुआ था, इसे हमने निकाला और इसे साफ़ किया और धोते हैं साफ़ किया। ये देखो बच्चों पानी से इसे साफ़ किया और देखो बच्चों कितना खूबसूरत ट्रैक्टर है। ये देखो बच्चों चलो इसको भी हम पार्किंग में खड़ा करते हैं, इस रैंप से नीचे उतारते हैं और इसे हम पार्किंग में साइड पे लगा देते हैं। जो भी इसका मालिक होगा वो आके ले जाएगा। चलो बच्चों चलो अब देखते हैं। ये देखो बच्चों इतनी सारी गाड़ियाँ अभी भी पड़ी हैं, इतने सारे जानवर अभी पड़े हैं। ओ ये देखो बच्चों ये शेर है, कितना बड़ा शेर है, इसको भी भूख लगी हुई थी, इतना बड़ा मुँह है। देखो बच्चों इसे भी हम साइड पे रख देते हैं। चलो बच्चों अब देखते हैं और कौन सी गाड़ियाँ रह गई हैं। चलो बच्चों चलो ये देखो इसे भी हम अच्छी तरह साफ़ करते हैं। ओ डायनासोर है। ये देखो बच्चों कितना बड़ा डायनासोर है। ओ इसका भी इतना मुंह खुला हुआ है। देखो बच्चों देखो इसे भी हम साइड पे रखते हैं और देखते हैं और कौन सी गाड़ी रह गई। ये देखो बच्चों ये हलक का भाई है बेटा है। ये देखो बच्चों हलक का बेटा कितने गुस्से में है, ये भी कीचड़ में फंसा हुआ था, इसे ट्रैक्टर ने इसे कीचड़ में फंसा दिया था। देखो बच्चों देखो अब ये देखो कंपाइन है। ये देखो बच्चों कितनी बड़ी कंपाइन है। देखो बच्चों देखो कितनी बड़ी कंपाइन और ये भी कीचड़ में फंसी हुई थी, इसे भी हमने निकाला और इसे इस रैंप से नीचे उतारते हैं और इसे पार्किंग में खड़ा करते हैं। चलो बच्चों चलो देखो कितनी खूबसूरत कंपाइन है और इसका फ्रंट ब्लेड भी है और ऊपर से कंपाइन का छज्जा भी है। देखो बच्चों देखो इसको हम साइड पे खड़ा करते हैं और देखते हैं और कौन सी गाड़ी रह गई और कौन सा जानवर रह गए। चलो बच्चों चलो जल्दी करते हैं। चलो बच्चों ये देखो कितनी सारे खिलौने अभी पड़े हैं। ओ स्पाइडरमैन है। ये देखो बच्चों कितना बड़ा स्पाइडरमैन भी इस गंदे पानी कीचड़ में फंसे हुए थे। चलो बच्चों चलो सारी गाड़ियों को निकाल कर साइड पर खड़ा करते हैं। वो डायनासोर है। सारे दोस्त देखो कितनी मैं मेहनत कर रहा हूँ। सारे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। देखो बच्चों इस डायनासोर को हमने पार्किंग में खड़ा किया। ये देखो बच्चों इतनी बड़ी जीप है। देखो बच्चों कितनी बड़ी जीप है, ये भी कीचड़ में फंसी हुई थी, कितनी गंदी हुई पड़ी थी। देखो बच्चों कैसे साफ़ हो गए, कितनी खूबसूरत लग रही है। चलो बच्चों इसे इस रैंप से उतारते हैं और इसे भी पार्किंग में खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों चलो इसकी सर्विस हो गई। चलो बच्चों इसको पार्किंग में हम खड़ा किया। चलो बच्चों ये देखो ये जो टूटी हुई कार है जिसका एक्सीडेंट हुआ था। चलो बच्चों इसको हम साइड पे रखते हैं और देखते हैं कौन सी गाड़ी रह गई। चलो बच्चों चलो ये देखो ये तो वो फौजी वाला कंपाइन है। देखो बच्चों देखो इसे भी हमने पार्किंग में रख दिया। चलो बच्चों चलो देखते हैं वो ये जो गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था वो रह गई थी। ये बच्चों इसको भी हमने बाहर साइड पे रखा। चलो बच्चों ये देखो कितनी बड़ी कार है। देखो बच्चों देखो कितनी बड़ी कार है, कितनी खूबसूरत ब्लैक रंग की कार है। ये देखो बच्चों ये भी कीचड़ में फंसी हुई थी। चलो बच्चों इसको भी हम रैंप से उतारते हैं और बाहर खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों चलो इसको भी हम रैंप से उतार कर इसे पार्किंग में खड़ा करते हैं। देखो बच्चों देखो ये देखो बच्चों ये वो घोड़ा है जो जिसके पीछे शेर लगा हुआ था, इसकी भी हमने जान बचाई और इसे भी हम साइड में खड़ा करते हैं। चलो बच्चों ये देखो इतनी सारी गाड़ियाँ, ये देखो बच्चों इतने सारे जानवर हैं। वो ये देखो ये बच्चों वो इसके तो टायर भी नहीं है। देखो बच्चों इसके पता नहीं टायर कहाँ पे रह गए। चलो बच्चों चलो अब देखते हैं ये इतनी बड़ी जीप है। ये देखो बच्चों कितनी बड़ी जीप है, ये भी कीचड़ में फंसी हुई थी। चलो बच्चों इसको भी हम निकालते हैं और देखो कितनी खूबसूरत लग रही है, कितनी साफ़ सुथरी हो गई है। ये देखो बच्चों इस पर मोटू पतलू वो बैठे हुए हैं। चलो बच्चों इसे भी हम पार्किंग में खड़ा करते हैं और रैंप से उतारा इसे पार्किंग में खड़ा कर दे। चलो बच्चों ये देखो ये ट्रेन है, ट्रेन के दो हिस्से हैं। ये देखो बच्चों ये भी गंदे हुए पड़े थे, इसको ओ वाह कितनी खूबसूरत वो ट्रेन हो गई साफ़ सफ़ेद रंग की। ये देखो बच्चों इसे भी हम पार्किंग में खड़ा करते हैं और चलो बच्चों देखो अब कौन सी रह गई। ये देखो बच्चों ट्रेन का दूसरा हिस्सा, ये इसे भी हमने साफ़ किया और इसे भी हम रखते हैं
पार्किंग में रखते हैं, साइड पे रखते हैं और इसके मालिक आकर ले जाएगा। चलो बच्चों चलो, ओ ये देखो ये रिक्शा है, कितना खूबसूरत रिक्शा है, सारा कीचड़ में गंदा हुआ पड़ता है। चलो बच्चों इसको भी हमने साफ़ कर देते हैं, अच्छी तरह इसे साफ़ करते हैं। और देखो इस पर कितनी मिट्टी लगी हुई है, देखो बच्चों देखो कितनी कीचड़ लगी हुई है। चलो बच्चों चलो इसे भी हम साफ़ कर कर बाहर निकालते हैं और इसको भी इस रैंप से नीचे उतारेंगे और इसे रैंप से नीचे उतार कर पार्किंग में खड़ा करते हैं। जो भी इसका मालिक होगा इसके बारे में देखो बच्चों मैंने कितनी मेहनत की। सारे दोस्त वीडियो को लाइक शेयर करते हैं, चैनल